पंजाब के अमृतसर के गांव में गुज़िश्ता शब शदीद बारिश की वजह से एक मकान की छत गिरने से एक ही खानदान के 4 अफराद की हो गई मौत। पुलिस ने बताया है कि यह हादसा रात 2:30 बजे के करीब आया पेश। छत गिरने से मलबे में दब जाने के सबब मकान मालिक अजय कुमार और उनकी अहलिया और 6 माह के 2 जुड़वां बच्चों की हो गई मौत, जबकि एक 7 साला बच्ची की जान बच गई। मजीद तहकीकात है जारी। दिल्ली फसादात पर बहस करवाने के मसले पर राज्यसभा में मुसलसल 5वें दिन भी हज़्ब इख्तिदार और हज़्ब मुखालिफ के दरमियान तातुल जारी रहा और अपोजिशन के हंगामे के सबब ऐवान की कार्रवाई चारशंबे तक के लिए कर दी गई मुलतवी। दोनों फरीकों के दरमियान इस मसले पर तातुल के सबब बजट इजलास के दूसरे मरहले के पहले हफ्ते में एक दिन में भी कामकाज नहीं हो सका। हुकूमत पहले ही वाज़ेह कर चुकी है कि वो इस मसले पर होली के बाद बहस के लिए तैयार है, लेकिन अपोजिशन तमाम काम रोक कर पहले इस मसले पर बहस करवाने पर दे रही है जोर। तेलंगाना के स्कूलों को 15 मार्च से मौसम गर्मा के पेश नज़र आधा दिन का स्कूल होगा। महकमे तालीम ने अहकाम जारी किए हैं। 15 मार्च से 23 अप्रैल तक रियासत के तमाम स्कूलों को हाफ डे स्कूल मुनक्किद करने की हिदायत दी गई है और 24 अप्रैल से गरमाई तातीलात का होगा आगाज। मुल्क में कोरोना वायरस के बढ़ते कहर से शेयर बाजार में जुमे की रोज इब्तिदाई कारोबार में बड़ी कमी देखी गई। सेंसेक्स 1000 पॉइंट्स और निफ्टी 300 पॉइंट से जायद कमजोर हो गए। कर्नाटक के तुमाकुरू जिले में कल रात भयानक सड़क हादसा आया पेश। इस हादसे में 13 अफराद हलाक जबकि 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। कल रात 12:20 पर यह हादसा कौमी शाहरा नंबर 75 पर आया पेश। यह हादसा उस वक्त पेश आया जब एक कार का ड्राइवर तवाज़ुन खो बैठा। इब्तिदाई जांच के मुताबिक एक तेज रफ्तार कार सड़क के डिवाइडर से टकराने के बाद पलट गई। सामने से आ रही एक और कार पलटी हुई कार से टकरा गई। इस वजह से दोनों कारों में सवार 17 मुसाफिरीन में से 13 अफराद की हो गई मौत और 4 अफराद हो गए जख्मी। महलूकीन में 1 साला बच्ची भी है शामिल। दुनिया भर में जानलेवा कोरोना वायरस के बढ़ते कहर की वजह से अब तक 3282 अफराद की मौत हो गई। कोरोना वायरस का पहला मामला गुज़िश्ता साल दिसंबर में चीन के वुहान में सामने आया था। इसके बाद ये दुनिया के बेशतर ममालिक में फैल गया। आलमी इदारे सेहत ने जुमे को तस्दीक की है कि कोरोना वायरस से दुनिया में 3282 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। WHO के आदद शुमार के मुताबिक जुमेरात तक कोरोना वायरस के 2241 नए मामलात की तस्दीक हुई, जिसके बाद अब तक मजमूई तौर पर मुतासरीन की तादाद बढ़कर 95,333 हो गई। आरबीआई की जानिब से यस बैंक के डिपॉजिटर्स को रकम निकालने से मुतालिक लगाई गई पाबंदियों के बाद खातेदारों में अचानक तशवीश की लहर पैदा हो गई। यस बैंक के खातेदार मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जुमेरात की रात से ही ATM सेंटर्स पर रकम निकालने जमा हैं, लेकिन उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ा। जुमे की सुबह तक बैंक के खातेदारों की ATM के सामने तवील कतारें देखी गई। फंड्स की किल्लत का सामना कर रहे यस बैंक पर RBI ने खातेदारों पर पाबंदियां आयद कर दी है, जिसके मुताबिक यस बैंक खातेदारों को हर माह 50,000 रुपए से ज्यादा रकम अपने खातों से वापस हासिल करने की इजाजत नहीं है। ये अहकामात अगले बयान तक नाफिजुल अमल है। इंटरनेट बैंकिंग अकाउंट के जरिए ऑनलाइन रकम भेजना भी मुमकिन नहीं है। इसके अलावा मुतादिद शहरों में यस बैंक के ATMs भी कर दिए गए हैं बंद। रियासत तेलंगाना से 21 खादिमुल हुज्जात का इंतखाब अमल में आया। हज कमेटी के दफ्तर को मौसूल 159 दरख्वास्त गुजारों में कुरानंदाजी के जरिए 21 का इंतखाब किया गया। इस मौके पर सदर नशीन हज कमेटी मसीउल्लाह खान, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बी शफीउल्लाह, सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम, सेंट्रल हज कमेटी अरकान तैयबा आफंदी, फेरोज बानू के अलावा हज कमेटी के अरकान कुरानंदाजी के मौके पर थे मौजूद। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की कौमी मजलिस आमिला के फैसले के मुताबिक तंजीम के नॉर्थ जोन के सेक्रेटरी अनीस अंसारी ने बाबरी मस्जिद हक मिल्कियत के मामले में सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच के फैसले को चैलेंज करते हुए क्यूरेटिव पिटीशन दाखिल की है। इससे कबल चीफ जस्टिस SA बोबड़े, जस्टिस DY चंद्रचूड़, अशोक भूषण, S अब्दुल नज़ीर और संजीव खन्ना पर मुश्तमिल बेंच के बंद कमरे के इजलास में सुप्रीम कोर्ट ने इस मसले पर दाखिल करदा नजरसानी की तमाम अर्जियों को 12 दिसंबर 2019 को खारिज कर दिया था। पॉपुलर फ्रंट की जानिब से 11 फरवरी को क्यूरेटिव पिटीशन दाखिल की गई है, जो अभी है ज़ेर इल्तिवा।
دہلی تشدد میں مرنے والوں کی تعداد 53 ہو گئی ہے۔ جمعرات کو گرو تیج بہادر اسپتال میں مزید 6 اموات کی اطلاع ملی ہے، جس سے مہلوکین کی تعداد 38 سے تجاوز کرتے ہوئے 44 ہو گئی ہے۔ RML اسپتال سے 5، LNJ اسپتال میں 3 اور جگ پرویز چندر اسپتال میں 1 اموات کی اطلاع ہے۔ ہلاک ہونے والوں میں دہلی پولیس ہیڈ کانسٹیبل اور انٹیلیجنس بیورو کا عملہ بھی شامل ہے۔ اب تک 654 مقدمات درج کیے گئے ہیں، 1820 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے اور آرمز ایکٹ کے 4 مقدمات کیے گئے ہیں درج۔